गाइस कैसे हो लोग, वेलकम बैक टू द वीडियो। तो गाइस ये है एप्पल वॉच सीरीज 7 और ये एप्पल वॉच सीरीज 7 है और ये इसका केस है, ठीक है। इसका स्क्रीन गार्ड नहीं है, इसका केस है, ठीक है। सो आज हम लोग इसका केस एप्पल वॉच में लगाने वाले हैं और ये 41 mm है। और इधर से इसको ऐसे ओपन करते हैं, इधर से देखो, इधर से। और गाइस ये है, आपको कोस्ट दिखाता हूँ आपको। ये देखो, ये कोस्ट उसको फोकस करने दो, मैं बताता हूँ। कोस्ट इसकी है 1299, मतलब 1300 कोस्ट। सो इसको अनबॉक्स करते हैं और इधर एक पॉलिथीन है, इसको अनबॉक्स करते हैं। हाँ ओके। और इधर है इसका मैनुअल कि कैसे इसको लगाना है। वाओ, कैसे ये है इसका केस। अब मेरे को बताया इसको कैसे लगाना है। अब आपको क्या करना है, ऐसे करना है। ये बहुत ही छोटी वीडियो होने वाली है। और अब क्या करना है, ऐसे जाकर इसको ऐसे कर लगा देना है। ये है एप्पल वॉच का केस। अगर आप एप्पल वॉच का केस लगाते हो 41 mm में तो वो थोड़ी सी बड़ी लगने लगती है, और 45 में लगाते हो तो भाई बहुत ज़्यादा बड़ी, ज़्यादा बड़ी नहीं, थोड़ी सी। ये पासवर्ड है इसके, यस। ये देखो, ये एप्पल वॉच है और इसके अंदर गाइस मैं आपको फ़नी वॉच फेस दिखाता हूँ। ये है हमारा फ़नी वॉच फेस। ये बताओ क्या है। अगर आपको ये पता चल गया तो लाइक कर देना, सॉरी सब्सक्राइब कर देना, और नहीं पता चला तो लाइक कर देना। तो मिलते हैं अगली न्यू वीडियो में, तब तक गुड बाय। न्यू वीडियो में बाय बाय।